पिटोनिया प्लांट ऑलमोस्ट हर गार्डनर के पास होता है। मुझे तो ये बहुत पसंद है क्योंकि इसे लगाना बहुत ही ज्यादा आसान है। बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ती। बस एक बार अच्छी मिट्टी बना लीजिए, 30% कंपोस्ट डाल दीजिए। उसके बाद बस जैसे दूसरे पौधों को हम पानी देते हैं उसी तरह से इसको भी पानी देना है और अच्छी सनलाइट देनी है। इसमें बस एक परेशानी है कि हमें इसकी डेड हेडिंग रेगुलरली करनी पड़ती है, यानी कि मुरझाए हुए फूलों को रेगुलरली निकालना पड़ता है। अगर आप नहीं निकालेंगे तो बीज बनने लगेंगे और उसके बाद पौधा मर जाएगा। और जब हम डेड हेडिंग करते हैं तो ध्यान रखें सिर्फ फूल